भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। अरे भाई पता है मैंने लिफ्ट बहुत देर से पाद मार दिया। No, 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 no. भाई लग रहा मैंने पाद मारा ना तो मेरे पैंट में टट्टी हो गया, थोड़ा गीला गीला लग रहा है। भाई पिछवाड़ा चल रहा, खाली पाद पे पाद आ रहा भाई सुबह से। शर्मा जी आपका पकौड़ा में क्या मिलाए थे? मेरा पेट खराब हो गया, खाली पाद आ रहा है सुबह से सुबह में। अरे बोले तो आप जो कल बिरयानी भेजे थे, अब चिकन का जगह मटन क्यों भेज दिए थे? मेरा पेट खराब हो गया, जानते हैं मटन से हमको एलर्जी है। अब पूरा पेट खराब हो गया मेरा एकदम। बोले आपको आप चिकन का जगह मटन भेज दिए, बोले तो उससे हमको एलर्जी है। मेरा पेट सुबह से हल्का हल्का नहीं हुआ है, मेरे पेट दर्द कर रहा है मेरा थोड़ा।